नाज़रीन आदाब वन टीवी में आप तमाम का खैर मकदम है। रायचूर शहर के रेलवे स्टेशन में इन दिनों बंदर ही बंदर नजर आ रहे हैं। बंदरों की वजह से मुसाफिरीन में एक दहशत का माहौल भी देखा जा रहा है। न सिर्फ रायचूर रेलवे स्टेशन बल्कि आसपास के रेलवे स्टेशनों में भी बंदरों की कुछ तादाद देखी जा रही है। रेलवे हुक्काम को चाहिए कि इस सिलसिले में कोई बेहतर इकदाम करे ताकि मुसाफिरीन सुकून से बैठकर रेल का इंतजार कर सके, वरना मुसाफिरों को हमेशा अपने सामान का खदशा लाक रहता है। बंदर ऊपर से उचक कर कोई सामान भी उठाकर ले जा सकते हैं।